दोस्तों, इस वीडियो में हम हड्डियों को स्ट्रांग बनाने के नेचुरल तरीकों के बारे में बात करेंगे। दोस्तों, हड्डियों पर ही हमारा पूरा शरीर टिका है और हड्डियों के कारण ही हम 90 डिग्री पर खड़ा हो पाते हैं। हड्डियां अगर कमजोर हो जाएं, तो हमारे काम करने की क्षमता प्रभावित होती है। आजकल हमारा जो लाइफस्टाइल है, उससे लोगों की हड्डियां अक्सर कमजोर होने लगी है। ज्यादा प्रोसेस्ड फूड, जंक फूड, फास्ट फूड आदि खाने से हड्डियों से मिनरल्स का रिसाव होने लगता है, जिसके कारण हड्डियां कमजोर होने लगती हैं, जिससे अर्थराइटिस, जोड़ों में दर्द की समस्या बढ़ जाती है। आमतौर पर कहा जाता है कि दूध पीने से हड्डियां मजबूत हो जाती है। दूध का सीधा मतलब लोग कैल्शियम से लगाते हैं और कहते हैं कैल्शियम जितना शरीर में जाएगा हड्डियां उतनी मजबूत होगी। लेकिन सिर्फ कैल्शियम से ही हड्डियां मजबूत नहीं होती। कैल्शियम का शरीर में अवशोषण विटामिन डी की मदद से होता है, इसलिए विटामिन डी की बॉडी को कहीं ज्यादा जरूरत होती है। वहीं अन्य तत्वों की भी जरूरत होती है। इसलिए यदि आपको अपनी हड्डियों को फौलादी चट्टान बनाना है, तो कई चीजों का ध्यान रखना होगा। कुछ फूड्स का सेवन करके आप अपनी हड्डियों को स्ट्रांग बना सकते हैं। नंबर 1, विटामिन डी। जब आप कैल्शियम के लिए कुछ खाते हैं, तो इससे निकलने वाला कैल्शियम तब तक हड्डियों में एब्जॉर्ब नहीं होगा जब तक विटामिन डी ना मिले। इसलिए विटामिन डी की बॉडी को जरूरत होती है। एक वयस्क व्यक्ति के खून में प्रति मिलीलीटर 30 नैनोग्राम विटामिन डी होना चाहिए। विटामिन डी के लिए नियमित रूप से धूप जरूरी है। इसके अलावा हरी पत्तीदार सब्जियां, मटन, फिश, ऑरेंज, डेयरी प्रोडक्ट, बादाम आदि का सेवन करें। नंबर 2, जिंक और मैग्नीशियम। हड्डियों में जिंक और मैग्नीशियम जैसे मिनरल्स होते हैं, जो हड्डियों में कैल्शियम को बांध के रखते हैं और इससे हड्डियों में मजबूती आती है। अगर जिंक और मैग्नीशियम हड्डियों में ना रहे, तो हड्डियों से आवश्यक तत्वों का रिसाव होने लगता है। नंबर 3, प्रोटीन। जिस तरह कैल्शियम के अवशोषण के लिए विटामिन डी जरूरी है, उसी तरह हड्डियों की मजबूती के लिए प्रोटीन भी जरूरी है। प्रोटीन की कमी से कैल्शियम का अवशोषण सही से नहीं हो पाएगा। हालांकि बहुत ज्यादा प्रोटीन से भी काम नहीं चलेगा। संतुलित मात्रा में प्रोटीन का सेवन करें। प्रोटीन की प्राप्ति के लिए आप दूध, दही, पनीर, चिकन, मटन, अंडा, हरी पत्तीदार सब्जियों का सेवन करें। नंबर 4, विटामिन सी। अगर शरीर में विटामिन सी की कमी हो जाए, तो हड्डियों को बनाने वाले सेल सक्रिय ही नहीं होंगे, यानी हड्डियों में नए सेल्स नहीं बनेंगे, जिससे हड्डियां कमजोर हो जाएंगी। विटामिन सी के लिए खट्टे मीठी फलों, नींबू, संतरा, अनानास, अमरूद, आंवला आदि का सेवन करें। नंबर 5, एक्सरसाइज करें। यदि आप सोचते हैं कि सिर्फ खाने पीने से हड्डियां चट्टान की तरह बन जाएगी, तो आप गलत है। यदि आप नियमित रूप से एक्सरसाइज नहीं करेंगे, तो हड्डियां मजबूत नहीं होंगी। इसलिए नियमित रूप से एक्सरसाइज या फिजिकल एक्टिविटी करते रहिए। दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए। हमारी नई आने वाली वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।